नमस्कार दोस्तों, मैं रानू कुमार तिवारी इंडियन टेक गुरु चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। मैं आज डेल का वायरलेस कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करने वाला हूं, तो आइए शुरू करते हैं। तो ये रहा डेल का वायरलेस कीबोर्ड। बात करें बॉक्स की तो बॉक्स के ऊपर डेल का ब्रांडिंग दिया हुआ है और ये बॉक्स काफ़ी सिंपल पैकेजिंग के साथ आता है। बॉक्स पे दिया हुआ है कनेक्ट विथ नैनो साइज रिसीवर अप टू 10 मीटर। साथ में दिया हुआ है क्लीन एंड स्लिक चिकलेट की वाला डिज़ाइन। ओवरऑल जो बॉक्स पैकेजिंग है वो काफ़ी सिंपल सी है। काफ़ी सारे डिटेल्स लेफ़्ट राइट इधर उधर दिया हुआ है। बात करें इस कीबोर्ड की प्राइस की तो 1399 मीन्स 1399 रुपये दिया हुआ है और लगभग इसी प्राइस पे अमेजन साइट पे मिल जाएगा। अगर आपको इसे ख़रीदना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जहां से आप चेक करके इसे ख़रीद सकते हैं। बॉक्स को ओपन करते हैं तो सबसे पहले आपको क्विक स्टार्ट गाइड और सेफ्टी इन्फॉर्मेशन गाइड मिल जाती है। साथ में आपको मिलती है नैनो साइज का 2.4 गीगाहर्ट्ज का वायरलेस रिसीवर, जिसको आप लैपटॉप, पीसी, टैबलेट और डेस्कटॉप या अपने मोबाइल फ़ोन की यूएसबी पोर्ट में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन में इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको OTG की ज़रूरत पड़ेगी। ओवरऑल इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और साथ में इसमें 3 पीस बैटरी भी दिया हुआ है, जिसकी हेल्प से आप कीबोर्ड और माउस को स्टार्ट कर सकते हैं। और साथ में मिलती है सिंपल एंड स्लिक डिज़ाइन वाला माउस, जिस पे डेल का ब्रांडिंग दिया हुआ है। ओवरऑल माउस का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे, ना ज़्यादा बड़ा और ना ही ज़्यादा छोटा दिख रहा है। आराम से आपके हाथों में फिक्स हो जाएगा और काफ़ी अच्छे से आप इस्तेमाल कर पाएंगे। ओवरऑल जो पैकेजिंग है वो काफ़ी अच्छी दी हुई है। और बात करें इसकी वेट की तो इसका वेट 816 ग्राम है। मेन कीबोर्ड की बात करें तो इसमें चिकलेट की वाला डिज़ाइन मिलता है और साथ में डेल का लोगो दिया हुआ है, जिसे देखने से काफ़ी प्रीमियम फील होता है। और साथ में कीबोर्ड में एक नोटिफिकेशन लाइट भी दिया हुआ है। कीज़ की डिज़ाइन काफ़ी बेसिक सी है लेकिन देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है। ओवरऑल ये चिकलेट कीज़ वाला डिज़ाइन काफ़ी अच्छा और स्लीक है। अगर आप इसे पहले कभी इस्तेमाल किए हैं तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है और देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और आप देख सकते हैं कि कीज़ का नॉइज़ बहुत कम है और आप इसके थ्रू काफ़ी फास्ट टाइपिंग कर सकते हैं। कीबोर्ड का लाइट वेट है, बाकी कमेंट करके आप अपनी राय बता सकते हैं। बात करें कीबोर्ड के पीछे की तो रबड़ की क्लिप भी दिया हुआ है ताकि यूज करते समय इधर उधर ना फिसले। बाकी बैटरी कंपार्टमेंट में डबल बैटरी लगाकर इसे बड़ी आसानी से आप यूज भी कर सकते हैं। और इसमें बैटरी लगाते हैं ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। यहाँ पे कोई भी बटन ऑन ऑफ का नहीं दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ कीबोर्ड स्टैंड भी दिया गया है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, ये जल्दी ख़राब होने वाला नहीं है। इसमें रिस्ट स्टैंड नहीं दिया गया है। जनरली वायरलेस कीबोर्ड में रिस्ट स्टैंड देखने को नहीं मिलती है जिससे आप अपनी रिस्ट को रख पाएँ। अभी तक जो मेरा एक्सपीरियंस है इस कीबोर्ड के साथ वो काफ़ी बढ़िया है और टाइपिंग डिले भी देखने को नहीं मिलती है। ओवरऑल लेग भी देखने को नहीं मिलती है। इसे कनेक्ट करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती है। कीबोर्ड ऑलवेज ऑन रहता है। माउस को ऑन ऑफ करने के लिए बटन दिया गया है और इस यूएसबी रिसीवर के ज़रिए आप लैपटॉप, डेस्कटॉप, पीसी और टैबलेट को कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने कनेक्ट किया हुआ है। माउस का डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, ये आपके हाथ में बहुत ही अच्छे से फिक्स हो जाएगा। और इसे ऑन ऑफ करके इसकी बैटरी सेव कर सकते हैं। और इसमें लेफ़्ट राइट की के अलावा काफ़ी अच्छे से इसको स्क्रॉल भी कर सकते हैं। ओवरऑल माउस का फीडबैक भी काफ़ी अच्छा है। बैटरी बैकअप की बात करें तो 2 से 3 महीने आराम से चल जाएंगे अगर आप डेली 3 से 4 घंटे इसको यूज करते हैं। मुझे एक चीज़ यहाँ अच्छी नहीं लगी, वो है कि यहाँ पे कैप्स लॉक और नंबर लॉक की LED लाइट देखने को नहीं मिलती है। केवल एक ही सिंगल नोटिफिकेशन लाइट देखने को मिलती है। कीबोर्ड में LED लाइट देना चाहिए था बट कंपनी नहीं दिया हुआ है। अब बात करें अपनी ओपिनियन की इस कीबोर्ड के बारे में तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा कीबोर्ड और देखने में तो प्रीमियम सा लगता है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। प्राइस के अकॉर्डिंग इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मुझे एक चीज़ की कमी लगी, वो कैप्स लॉक और नंबर लॉक की LED लाइट नहीं दिया हुआ है। बैटरी बैकअप की बात ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, 2 से 3 महीना आराम से चल जाएगा अगर आप 3 से 4 घंटे डेली यूज करते हैं तो। मेरे हिसाब से 1200 या 1300 में कीबोर्ड और माउस मिल जाता है तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा पैकेज हो सकता है। आप इसे ख़रीद सकते हैं। डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। अगर आपको परचेज करना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा,
आप वहाँ से चेक करके इसे परचेज कर सकते हैं। बाकी आप कमेंट करके अपनी दिल की बात बता ही दीजिए। तो बस वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किए हैं तो इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं हमेशा आप लोगों के लिए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो हमेशा लाता रहूँगा। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान।